तो गाइस फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो यह मेरे पास टीवीएस कंपनी का अपाची RTR 160 BS6 बाइक है। चाहे अपाची BS3 है, BS4 है या फिर BS6 है, इनसे कोई डिफरेंट है। बट इस बाइक में फ्रंट से काफी ज्यादा झरझर का साउंड आ रहा है। इस बाइक में बोल्डेसर वगैरह नया फिट है। उसके बाद बात करें तो बाइक का जो फ्रंट सॉकर है, सॉकर का ऑयल भी कलेंट जो है चेंज कर दिया, फिर भी फ्रंट से झरझर का साउंड नहीं आ रहा, यानी कि फ्रंट से झरझर का जो साउंड है वो रिमूव नहीं हो रहा है। उसके बाद बात कर ले तो हमने डिस्क कैलिपर को यहाँ पर चेकअप किया तो डिस्क कैलिपर के रबर वगैरह परफेक्ट सही है, फिर भी फ्रंट से झरझर झरझर का काफी ज्यादा साउंड आ रहा है। साउंड को लेकर क्लाइंट जो काफी परेशानी में आ गया। और बाइक देखिए 10,415 किलोमीटर मात्र बाइक चला हुआ है और अभी तक 2 बार हैंडल बोल्डेसर चेंज कर दिया, 2 बार सॉकर का ऑयल चेंज कर दिया, फिर भी फ्रंट से झरझर का साउंड रिमूव नहीं है। उसके बाद बात कर ले हेडलाइट को अंदर से एडजस्टिंग चेकअप कर ले, हेडलाइट प्रॉपर एडजस्ट है। हेडलाइट भी बहुत बार ऐसा होता है हेडलाइट अंदर से खुल जाता है, उस टाइम भी फ्रंट से झरझर का साउंड है। यानी कि इस बाइक में टोटल प्रोसेस चेकअप कर ले फिर भी फ्रंट से झरझर का साउंड रिमूव नहीं हो रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस बाइक में फ्रंट से हम सॉकर को ओपन करेंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक मिलेगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। क्या आप लोगों की बाइक में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है कि फ्रंट से काफी ज्यादा झरझर का साउंड आ रहा है और साउंड को लेकर आप लोग परेशान हैं? तो परेशान नहीं हुए, आपने सही वीडियो पाया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए बाइक के रिलेटिव नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए। चलिए बाइक से हम फटाफट से सॉकर को ओपन करते हैं, क्योंकि साउंड जो है वो सॉकर में है। सॉकर यहाँ पे बात करते हैं कि सॉकर लीक वगैरह कहीं से भी सॉकर लीकेज नहीं है, लेकिन साउंड आ रहा है फ्रंट से सॉकर में। देखिए बाइक का फ्रंट सॉकर हम ओपन कर लिए, सॉकर कहीं से लीकेज नहीं है, सॉकर प्रॉपर वर्क भी कर रहे। देखिए यहाँ पे देखिए सॉकर प्रॉपर स्मूथनेस वर्क कर रहा है, लेकिन जैसे गड्ढा में डालता है तो सॉकर इस तरह से ऊपर नीचे वर्क करता है, ढुक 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 का साउंड आता है, झरझर का सॉकर से साउंड आता है। इस साउंड को लेकर काफी परेशान हो गया था क्लाइंट और 10,000 किलोमीटर जाते जाते 2 बार बोल्डेसर चेंज करवा ले। उसके बाद सॉकर का 2-3 बार ऑयल चेंज कर, जिस किसी भी मैकेनिक भाई के पास बोलता है कि सॉकर का ऑयल खराब हो गया, सॉकर ऑयल रिप्लेस कर दीजिए, जबकि कंपनी रिकमेंड है कि 12,000-13,000 किलोमीटर चलने के बाद ही सॉकर का ऑयल रिप्लेस करना चाहिए। बट सॉकर में कोई दिक्कत नहीं है, तो एक बार इस बोल्ट को ढीला करके आप एयर निकाल दीजिए, सॉकर ऑयल चेंज नहीं किया तो भी चल जाएगा। बट अभी सॉकर के अंदर जो साउंड आ रहा है, ढुक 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 का एक अजीब सा साउंड आ रहा है। तो अभी चलिए फटाफट से हम सॉकर को पार्ट बाय पार्ट ओपन कर लेते हैं। ज्यादा इसमें सॉकर को पार्ट बाय पार्ट ओपन है, जो सॉकर के अंदर जो स्प्रिंग है, वाशर वगैरह उस सबको बाहर निकालेंगे, ऑयल को बाहर निकालेंगे। ऑयल के साथ थोड़ा हम छेड़छाड़ करेंगे, सॉकर के साथ छेड़छाड़ नहीं करना, ऑयल के साथ मेन है सेटिंग करना है। देखिए यहाँ से हम सॉकर का स्प्रिंग बाहर निकालिए और देखिए यहाँ पे सॉकर ऑयल नया डाला हुआ है, सॉकर ऑयल प्रॉपर अभी नया है, फिर भी साउंड आ रहा है। चलिए इसको हम ऑयल बाहर निकाल लेते हैं सॉकर से। दोनों सॉकर से आपको बूंद बूंद करके सॉकर ऑयल बाहर निकाल लेना है। तो फ्रेंड देखिए सॉकर को हमने कुछ इस तरह से बेंड करके रख दिया, इसके अंदर जो भी ऑयल है वो बूंद बूंद करके बाहर निकल जाएगा। उसके बाद दोनों स्प्रिंग है, दोनों ही सॉकर का बुश है, इसके अंदर 2 वार्सल रहता है, वार्सल है यहाँ पे। अब कुछ देर हम वेट कर लेते हैं इसको बेंड के, ताकि सॉकर के अंदर जो भी ऑयल होगा पुराना बूंद बूंद करके बाहर निकल जाएगा। जस्ट उसके बाद सॉकर ऑयल के साथ हम छेड़छाड़ करेंगे। ये हमने दूसरे बाइक का सॉकर ओपन कर रहे हैं, आपको प्रूफ के तौर पे बता रहे हैं, क्योंकि अपाची बाइक का सॉकर में सेम स्पेयर लगा है। बट उसके बाद बात करें तो सॉकर से ढुक ढुक का जो मेन साउंड आता है, ये सॉकर के अंदर हाइड्रोलिक लगा है, ये इसके ऊपर से बूस्ट लगा है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि इस बूस्ट में भी थोड़ा बहुत साइड प्ले आ जाता है, जिसके लेकर सॉकर से ढुक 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 झरझर का साउंड आने लगता है। एंड उसके बाद हम बात कर ले, ये सॉकर का जो हाइड्रोलिक है, इसके अंदर में देखिए एक स्प्रिंग लगा रहता है, देखिए इसको बाहर स्प्रिंग है, अगर ये स्प्रिंग भी दब जाएगा तो भी साउंड आएगा, या नहीं तो एक इसके अंदर देखिए एक ये रबर लगा है, जो फाइबर का ये वार्सल लगा रहता है बूस्ट टाइप पे, देखिए कट वाला ये बूस्ट है, ये भी थोड़ा घिस जाएगा तो भी साउंड आएगा। बहुत बार ऐसा होता है घिसने की वजह से साउंड आता है, थोड़ा नजदीक से दिख लो भाई, देखिए ये पार्ट सब अगर घिस जाएगा तो भी आपको साउंड आएगा। सॉकर के अंदर में ये जो लगा है हाइड्रोलिक के अंदर इस तरह का एक रबर का प्लास्टिक का जो फाइबर का बूस्ट लगा है, ये बूस्ट भी घिस जाएगा तो भी ढप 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 झुझु झुझु का साउंड आएगा। सॉकर के अंदर से ढुबुर ढुबुर का साउंड आता है, गड्ढा में जाने के बाद अजीब सा साउंड आता है। उस टाइम आपको क्या करना है, इन पार्ट सबका आप चाहे तो रिप्लेस भी कर सकते हैं, अगर नहीं रिप्लेस करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल सिंपल से ट्रिक बतलाएंगे, आप ट्रिक का फॉलो कीजिएगा तो साउंड जो है 100% रिमूव हो जाएगा। देखिए इस तरह से सेटिंग रहता है। एंड इस सॉकर पैप में ये पार्ट जो है इस तरह से चला जाता है, इसके ऊपर से बूस्ट लगा रहता है। और ये बूस्ट देखिए यहाँ पे बूस्ट भी कई बार क्या होता है कि साइड प्ले आ जाए, जब हम सॉकर पैप को फिट करते हैं, ये बूस्ट में भी यहाँ पे साइड प्ले आ जाते हैं। एंड उसके बाद सॉकर के पैप के अंदर एक यहाँ पे बूस्ट लगा है, जब आप सॉकर को ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे बूस्ट लगा है, इसमें उंगली इस तरह से डाल के इसको मूव कीजिए। देखिए अभी ये बूस्ट मूव हो रहा है, देखिए आप यहाँ पे बूस्ट जो है मूव हो रहा है। अगर ये बूस्ट भी ढीला हो जाएगा तो भी सॉकर के अंदर से झरझर झरझर का साउंड आएगा। तो बूस्ट ढीला हो जाएगा तो उस टाइम आप आसानी से इस बूस्ट को टाइट कर सकते हैं। देखिए तो आपको हैमर लेकर के इसके ऊपर वाले पॉइंट पे इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके आपको पंच कर देना, कि दबाव डाल देना है, ताकि ये बूस्ट जो है प्रॉपर टाइट हो जाए। चाहे आपके पास हीरो का बाइक में सॉकर में साउंड है, टीवीएस में, यामाहा है, बजाज है, इनसे कोई डिफरेंट नहीं है,
बस इस ट्रिक का आप फॉलो कर लीजिए, शॉकर का साउंड जो 100% रिमूव हो जाएगा और शॉकर आपका रिप्लेस नहीं करना पड़ेगा। देखिए इसको थोड़ा पंच कर दिया और शॉकर पाइप के अंदर वाला बूस्ट जो है प्रॉपर जाम हो गया। अब उसके बाद बात कर ले, फिर से इसको क्या करना है, इसके अंदर इस तरह से डाल देना है, इस तरह से फिट रहता है। जस्ट उसके बाद उस लगा रहता है एंड उसके बाद ये जो है शॉकर के लेग में इस तरह से फिट रहता है। लेग में जो फिट रहता है यहाँ पे एक 6 mm के एल्की बोल्ट रहता है जो लेग से यहाँ पे ऊपर से टाइट करते अटैच रहता है, और शॉकर जो हमारा वर्क करता है वो इतना वर्क करता है, इस तरह से वर्क करते रहते हैं शॉकर हाइड्रोलिक इसके अंदर, और वहीं से प्रेशर बनता है। तो कई बार कहते हैं प्रेशर जो है कम ज्यादा बनने लगता है, जिसकी वजह से शॉकर से झरझर का साउंड आने लगता है। तो आप समझ गए शॉकर का साउंड आने का मेन प्रॉब्लम क्या है। तो उस टाइम आपको क्या करना है, बूस्ट जब प्ले हो जाए, रबर कट जाए, तो उस टाइम आपको शॉकर के अंदर शॉकर ऑयल की जगह इंजन ऑयल डालना है। जी हाँ फ्रेंड, आपने सही सुना, शॉकर ऑयल की जगह आपको इंजन ऑयल डालना है। अब चाहे तो नया इंजन ऑयल डाल सकते हैं, पुराना भी ऑयल डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा शॉकर के अंदर। ज्यादातर कोशिश कीजिए कि नया वाला इंजन ऑयल डालने के, ताकि नया इंजन ऑयल रखा तो काफी लंबा समय तक आपका शॉकर चलेगा और शॉकर से बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा, मस्त मोला मक्खन शॉकर वर्क करेगा। बट इंजन ऑयल आपको कितना ml डालना है वो मेन जरूरी है। अगर गलत तरीका से इंजन ऑयल डाल दीजिएगा फिर शॉकर प्रॉपर वर्क नहीं करेगा। तो चलिए आपको बतला रहे हैं शॉकर के अंदर इंजन ऑयल डाल करके। जो शॉकर है इसके अंदर हम इंजन ऑयल डालेंगे, क्योंकि शॉकर ऑयल थोड़ा पतला होता है और इंजन ऑयल मोटा होता है। तो थोड़ा हम इंजन ऑयल डाल देंगे तो क्या होगा, इसका अंदर वाला जो हाइड्रोलिक है उसका जो गैप है वो कम जाएगा और शॉकर का साउंड जो है 100% रिमूव हो जाएगा और प्रॉपर स्मूथनेस शॉकर भी वर्क करेगा। ये शॉकर ऑयल की जगह इंजन ऑयल डाल के शॉकर वर्क करेगा, प्रॉपर स्मूथनेस शॉकर वर्क करेगा, नया जैसा शॉकर वर्क करेगा। तो अभी क्या करेंगे हम इसमें, देखिए इंजन ऑयल डाल रहे हैं, वो भी कितना ml डालेंगे। अगर स्प्लेंडर है, अपाचे बाइक है, तो इन सब में आपको 150 ml इंजन ऑयल डालना है। देखिए यहाँ पे 150 ml हमने इंजन ऑयल ले लिया, जार से हमने इंजन ऑयल नापी करके डालते हैं। 150 ml एक शॉकर में इंजन ऑयल डालना है, 150 ml एक शॉकर में डालना है। 150 ml हमने इंजन ऑयल डाल दिया शॉकर के अंदर। अब आपको क्या 5-6 बार शॉकर पाइप को इस तरह से ऊपर नीचे स्क्रॉल करना है, ताकि इसके अंदर जो भी एयर बबल्स होगा बाहर निकल जाएगा। उसके बाद आपको शॉकर के अंदर ये स्प्रिंग डालना है। स्प्रिंग में जिस तरह से लेंथ कम है उसको डालना है अंदर की तरफ, और जिस तरफ से लेंथ ज्यादा है उसको ऊपर रखना है। जस्ट उसके बाद इसके ऊपर से एक वार्सल आता है, वार्सल डाल देना है। उसके बाद इस बुश को डाल करके इस नट को आपको प्रॉपर टाइट कर देना है। देखिए शॉकर के अंदर हमने इंजन ऑयल डाल दिया 150 ml। अब देखिए यहाँ पे शॉकर हमारा प्रॉपर स्मूथनेस वर्क कर रहा है। शॉकर में कहीं भी झरझर फरफर का ढूक ढूक का साउंड है, प्रॉपर स्मूथनेस वर्क कर रहा है। अगर पहले से शॉकर में साउंड है और शॉकर लीक कर गया तो उस टाइम आप इंजन ऑयल शॉकर बनाने के बाद भी इंजन ऑयल डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप शॉकर ऑयल ही डालना चाहते हैं तो उस टाइम हाइड्रोलिक वगैरह इसका स्पेयर है उसको रिप्लेस कर दे, फिर आप इंजन ऑयल डाल। अगर आप लोग शॉकर के अंदर इंजन ऑयल ही डालना चाहते हैं और साउंड रिमूव करना चाहते तो उस टाइम आपको क्या करना है, शॉकर के अंदर में जो दिखलाए थे ये जो हाइड्रोलिक वगैरह लगा इसको स्पेयर जो लगा उस सबको रिप्लेस कर दीजिए। शॉकर ऑयल डाले तो साउंड नहीं है। अगर इस पार्ट को रिप्लेस नहीं करना चाहते तो उस टाइम आप इंजन ऑयल डाल दीजिए, साउंड 100% रिमूव होगा। और बाइक के रिलेटिव नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसी तरह से हम दोनों शॉकर में सेटिंग कर लेंगे। उसके बाद अगर शॉकर में आपको कोई भी प्रॉब्लम लग रहा है तो आप नीचे हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम।